बेटा हम नानी के घर जा रहे हैं। ये मैं नानी के घर जाऊंगी। हाँ ठीक है चलो अब बैठो गाड़ी में। बाय। मम्मा हम कब पहुँचेंगे नानी के घर? हमारा बस हम पहुँचने वाले हैं। ये नानी के घर आ गए। मेरी प्यारी नानी। हमारा आ गई। मम्मी हम कहाँ आ गए? हमारा यही तो है नानी का घर। इधर आओ तुम्हें दिखाओ। देखो कितना बड़ा घर है नानी का। हाँ मम्मी कितना बड़ा घर है। मैं पूरे घर में दौड़ लगाऊंगी, बहुत सारी मस्ती करूंगी। हाँ ठीक है चलो अब नानी के